अक्षय का तो कल बर्थडे है, उसको थोड़ा बहुत बर्थडे का गिफ्ट मिलना भी स्टार्ट हो गया है। और ये देखो फूली तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है अक्षय को लेके। और फूलू को देखो, गोलू और पुपाई दोनों सो रहे थे, फूली ने भोग के ना उनको बुला लिया, बुला के तुम बैठ जाओ ना, बैठ जाओ ना। ये राम फूली, अब क्या होगा फूली? अब डैडी तो देखो इसके हो गए हैं, ये छोटा बेबी का हो गया है ये डैडी। अब क्या होगा फुल्लू, क्या होगा फुल्लू अब? हाँ अब क्या होगा? लाड कर लो, लाड कर लो। हाँ हाँ हाँ, गोलू को वो बोल रही है कुछ। तुम वो चेयर पे बैठ जाओ ना। हाँ हाँ हाँ, लाड करो उसको। हाँ उसको लेके घूम ही जाना तुम। हाँ ओ शाहिद, शाहिद राम। फूली अब क्या होगा फूली? कैसे जाओगी तुम वहां पे? कूद भी नहीं पा रही फूली को फूली अब वो लेके ही मानेंगे, अब उसका ऑपरेशन करके ही वो मानेगी। अरे मेरे डैड को तू ले लिया है देखो। और ये गोलू को देखो, गोलू को तो कुछ समझ में नहीं आया। हवलदार, हवलदार कुछ समझ में नहीं आता इसको। फूलू को ये सब, फूलू को देखिए सबके चक्कर में वो लेना चाह रही है। देख वो कैसे भी लेना चाह रही है, उसको मुंह देख कैसे हाँ हो के। पुपाई अभी आई।